हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अभी डोट। आज मैं हूं यहां एक मार्केट रेस्टोरेंट में जहां मोसेटा मोटोपाई सोलर 5.8 एसी लगा है। ये है मोसेटा मोटोपाई सोलर ब्रिकहेड सोलर पावर्ड यूनिट, हाई एनर्जी रेटिंग, डिजाइन फॉर लो कंजम्पशन। इसका फायदा ये है, सोलर से चलने की वजह से बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी लगती है, ऑपरेशन ज्यादा स्टेबल रहता है और ड्यूरेबिलिटी स्ट्रॉन्ग है। Did you notice lower running costs? Yes, bills dropped, solar backup reduced power fluctuations, and performance stayed consistent. तो दोस्तों, कम खर्चा और ज्यादा रिलायबिलिटी चाहिए तो मोसेटा मोटोपाई सोलर एसी देख लीजिए। मैं हूं अभिवान, मिलते हैं अगले अपडेट में।